बुखार, गले में खराश, खांसी और शरीर में दर्द। इन दिनों अगर आपके घर में भी ये लक्षण नज़र आ रहे हैं तो इसे सिर्फ मौसम का असर समझकर नज़रअंदाज मत कीजिए। दिल्ली में H1N1 के मामले पिछले साल के मुकाबले करीब 8 गुना बढ़ चुके हैं। लेकिन सवाल ये है कि सामान्य फ्लू और H1N1 में फ़र्क कैसे करें। नमस्कार, मैं हूं आपके साथ अदिति मिश्रा और आज हम बात करेंगे H1N1 इन्फ्लुएंजा यानी कि स्वाइन फ्लू की। आखिर H1N1 क्या है, इसके सामान्य लक्षण कैसे हैं और लोग कैसे इससे ज़्यादा से ज़्यादा खतरे से बच सकते हैं और इसके लिए हमें क्या सावधानी रखनी चाहिए। दिल्ली में H1N1 के आखिर कितने मामले सामने आए हैं, सबसे पहले बात करते हैं दिल्ली की। स्वास्थ्य विभाग के आंकड़ों के मुताबिक 20 अगस्त तक दिल्ली में H1N1 के 1777 मामले दर्ज किए जा चुके हैं। अगर पिछले साल के आंकड़ों की तुलना की जाए तो तस्वीर और भी ज़्यादा साफ हो जाती है। पिछले साल इसी समय तक दिल्ली में सिर्फ 229 मामले सामने आए थे, यानी एक साल में H1N1 के मामले में करीब 8 गुना बढ़ोतरी हो चुकी है। इसी वजह से अब लोगों के बीच इसे लेकर चिंता काफ़ी ज़्यादा बढ़ रही है और ये समझना भी ज़रूरी हो गया है कि आखिर ये संक्रमण है क्या। H1N1 इन्फ्लुएंजा ए वायरस का एक प्रकार है। ये वायरस मुख्य रूप से नाक, गले और फेफड़ों को प्रभावित करता है। इसे आम बोलचाल में स्वाइन फ्लू इसलिए कहा जाता है क्योंकि इसका वायरस सुअरों में पाए जाने वाले फ्लू वायरस से मिलता जुलता है। हालांकि H1N1 कोई नई बीमारी नहीं है। H1N1 का नया स्ट्रेन साल 2009 में अमेरिका के सामने आया था। इसके बाद ये दुनिया के कई देशों में तेजी से फैला और WHO ने इसे महामारी घोषित किया। उस दौरान बड़ी संख्या में लोग संक्रमित हुए और दुनिया भर में बड़ी संख्या में मौतें भी हुई। आज H1N1 मौसमी फ्लू का हिस्सा बन चुका है और समय समय पर इसके मामले बढ़ते रहते हैं। अब सबसे ज़रूरी सवाल यह है कि अगर किसी व्यक्ति को H1N1 संक्रमण हो जाए तो अब इसकी पहचान कैसे करें। इसके शुरुआती लक्षण काफ़ी हद तक सामान्य फ्लू जैसे ही होते हैं। इसमें बुखार, खांसी, गले में खराश, नाक बहना या फिर बंद होना, सिर दर्द, शरीर में दर्द, थकान और कमजोरी जैसी सामान्य समस्या हो सकती हैं। कुछ लोगों में उल्टी या फिर दस्त की शिकायत भी हो सकती है। यानी सिर्फ इन लक्षणों के आधार पर यह तय करना मुश्किल है कि किसी व्यक्ति को H1N1 है या फिर सामान्य सा फ्लू। ज़रूरत पड़ने पर डॉक्टर की सलाह लेना काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है। बात अगर करें कि आखिर ये वायरस एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति तक पहुंचता कैसे है, तो संक्रमित व्यक्ति के खांसने या फिर छींकने से निकलने वाली बूंदों के जरिए संक्रमण फैल सकता है। इसके अलावा संक्रमित व्यक्ति के बेहद करीब रहने, भीड़ भाड़ वाली जगहों पर या फिर बंद स्थानों पर लंबे समय तक रहने से भी ये संक्रमण का खतरा बढ़ सकता है। वायरस लगी किसी सतह से छूने के बाद अगर कोई व्यक्ति अपनी आँख, नाक या फिर मुंह को छूता है तो भी संक्रमण फैल सकता है। और एक इम्पॉर्टेंट बात, संक्रमित व्यक्ति को लक्षण दिखाई देने से पहले भी वो संक्रमण दूसरे लोगों तक पहुंच सकता है। अब बात करते हैं कि आखिर H1N1 ज़्यादा से ज़्यादा किन लोगों में फैल सकता है। H1N1 किसी भी उम्र के व्यक्ति को संक्रमित कर सकता है, लेकिन कुछ लोगों में इसके गंभीर होने का खतरा ज़्यादा होता है। छोटे बच्चे, बुजुर्ग, गर्भवती महिलाएं और पहले से किसी बीमारी से जूझ रहे लोग ज़्यादा से ज़्यादा सावधानी बरतें। अगर किसी व्यक्ति को तेज बुखार के साथ सांस लेने में परेशानी, लगातार खांसी या फिर बहुत ज़्यादा कमजोरी महसूस हो रही है तो डॉक्टर से तुरंत सलाह लेना ज़रूरी है। इस बीच स्वाइन फ्लू के इलाज में इस्तेमाल होने वाली टैमीफ्लू दवा की बिक्री अचानक ही बढ़ गई है। ICMR की सलाह के मुताबिक गंभीर मरीजों में डॉक्टर की सलाह पर टैमीफ्लू का इस्तेमाल किया जा सकता है, लेकिन यहाँ सबसे ज़रूरी बात यह है कि टैमीफ्लू को खुद से शुरू नहीं करना चाहिए। हर बुखार, खांसी या फिर वायरल इन्फेक्शन H1N1 नहीं होता, इसलिए दवा लेने से पहले डॉक्टर की सलाह जरूर लें। अब बात करते हैं कि आखिर इस पूरे मामले पर सरकार की तैयारी क्या है।
देश के अलग अलग राज्यों में H1N1 के मामले बढ़ने के बीच स्वास्थ्य विभाग स्थिति नज़र पूरी तरीके से उस पर बनाए हुए है। अस्पतालों में ज़रूरत के मुताबिक मरीजों के इलाज और आइसोलेशन की व्यवस्था की जा रही है। स्वास्थ्य मंत्रालय और संबंधित राज्य स्वास्थ्य विभाग की स्थिति की निगरानी कर रहे हैं, यानी सरकार और स्वास्थ्य विभाग की तरफ से स्थिति पर लगातार नज़र रखी जा रही है। चलिए अब जानते हैं कि H1N1 से बचने के लिए आपको क्या करना है। नंबर 1, खांसते या छींकते समय मुंह और नाक को बंद रखें। हाथों को नियमित रूप से साबुन या फिर सैनिटाइजर से साफ करें। फ्लू जैसे लक्षण होने पर भीड़ भाड़ वाली जगहों पर जाने से बचें और दूसरों के बेहद करीब जाने से भी बचें। और अगर लक्षण ज़्यादा गंभीर हैं तो खुद से दवा लेने के बजाय डॉक्टर से सलाह ज़रूर लें, क्योंकि H1N1 को लेकर घबराने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन सतर्क रहना और सही समय पर सही कदम उठाना बेहद ज़रूरी है। तो कुल मिलाकर H1N1 को लेकर घबराने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन लापरवाही नहीं करनी है। थोड़ी सी सावधानी और सही समय पर डॉक्टर की सलाह काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है। क्या आपके आसपास भी इन दिनों फ्लू या फिर वायरल के मामले बढ़ रहे हैं? और क्या आपके घर में भी लोग बदलते मौसम में ऐसी ही परेशानियों से जूझ रहे हैं? हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं और इसी तरह आप अन्य जानकारियों के लिए जुड़े रहिए 5 जनने के साथ।